وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد حمد و ثناء اللہ جل شانہ جل جلالہ واسطے درود و سلام امام کائنات امام الہدا امام الانبیاء فخر انسانیت محسن اعدا حبیب کبریا میرے اور تہاڈے پیارے پیغمبر پیر و مرشد رہبر و رہنما سیدنا کریم جناب احمد مجتبی بولیں صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہوتا ہے بس آپ کی توجہ چاہیے توجہ نہیں ہوگی تو آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا کیا بات ہو گئی ہے جمعہ کیا پڑھایا گیا کیا مضمون تھا کیا مسائل بیان ہوئے میرے اور تہاڈے پیارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وصحبہ وسلم واسطے میرے عزیز پیارے پیارے بھائیو ساتھیو دیوقار بزرگو قابل صد احترام سننے والی میری روحانی ماں معززات بہنوں دعا ہے اللہ مالک الملک اپنی رضا رحمت نال میرا تہاڈا مل بیٹھنا اس خطبہ جمعۃ المبارک والی بابرکت پر رونق محفل مجلس نو اس حاضری نو فرض دی ادائیگی نو اللہ سونا اپنی بارگاہ اندر مقبول و منظور فرمائے اور جو کچھ پڑھیے پڑھائیے سنیے سنائیے قرآن و حدیث دے حوالے نال قرآن و سنت دے حوالے نال اللہ سونا او دے تے عمل دی توفیق عطا فرمائے تو محترم میں خطبے دے اندر سورہ جمعہ وچوں ایک آیت مبارکہ تلاوت کیتی پچھلے جمعے چلدیاں جمعے دے حوالے نال بات ہوئی اکثر ساتھیاں نو جمعہ سنن دے مسائل دا نہیں پتا ہوندا جمعے دے فضائل دا مسائل دا نہیں پتا ہوندا تے پھر میں خیال کیتا کہ اگلا جمعہ جمعے دے مضمون تے ہی لگائیے تاکہ اویئرنس ہو سکے دین دی تعلیم تو راستہ ہو سکی اسی قرآن و سنت والے اس روشنی دے منارے کو مستفید ہو سکیے منور ہو سکیے اللہ سبحانہ و تعالی نے سورہ جمعہ دے اندر بیان فرمایا جمعہ دے مسائل سننا قرآن و سنت کی روشنی میں ایک جمعہ کا طریقہ بھی ہوتا ہے
जुमे के मसाइल भी होते हैं, एक जुमे का तरीका भी होता है। बयान होगा जुमा पढ़ने का तरीका, जुमा पढ़ाने का भी तरीका कभी इंशाल्लाह बयान करेंगे कुरान और सुन्नत की रोशनी में कि जुमा पढ़ाते कैसे हैं। अपनी मर्जी दीन में चलती, वो जुमा हो, वो रोजा हो, वो नमाज हो, वो हज हो, वो जिहाद हो, वो ज़कात हो, वो उशर हो, वो विरासत हो, वो कोई भी मसला हो, अगर कुरान और सुन्नत से रहनुमाई नहीं होगी तो वो मसला अल्लाह सुबहाना हुआ ताला की बारगाह में रिजेक्ट हो जाएगा, सिलेक्ट नहीं हो सकेगा। अल्लाह सुबहाना हुआ ताला के यहाँ कोई भी अमल काबिले कबूल हो जाए उसके लिए जरूरी है कि जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर मुबारक लगी हुई हो उस काम से। बस इतनी सी बात है। अल्लाहु अकबर कबीरा। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने अपनी पाक कलाम अंदर इरशाद फरमाया, फरमाया जी या अय्युहल्लज़ीना आमनू। अल्लाहु अकबर कबीरा। फरमाया ए ईमान वाले, अल्लाह ने ईमान वालियां नु मुखातिब फरमाया, मोमिनीन नु मुखातिब फरमाया कि ना अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह। हर बंदा मुसलमान नहीं हो सकता ते हर मुसलमान साहिब ईमान नहीं हो सकता। अल्लाहु अकबर कबीरा। फरमाया ए ईमान वाले, जेड़े इस्लाम कबूल कर लेने तो बाद ला इलाहा इल्लल्लाह दी सदा बुलंद कर देने तो बाद अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु واشهد ان محمد عبده ورسوله ایک گواہی دے دین تو بعد ہن جڑے بندے اللہ اکبر کبیرہ اللہ دیاں گلاں مندے نے احکامات مندے نے عبادتاں کردے نے فرض نو نہیں جان دیندے اللہ نے ان بندیاں نو ایماندار رکھیا اے نا ایمان والیاں دا تذکرہ ہو رہیا اے او جڑے جمعہ پڑھدے ہی نہیں جڑے جمعے دے قریب نہیں آندے انہاں واسطے تے خطاب ہی نہیں اے نا ایمان ईमानदारां वास्ते जुमा पढ़ने वालियां वास्ते मस्जिद आउण वालियां वास्ते नमाजियां वास्ते अल्लाह सुबहानहु व तआला खिताब फरमा रहे ने ना फरमाया इदा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमा। सुभान अल्लाह। फरमाया जदों तुहानू जुमे दी आवाज वज जाए, पंजाबी अंदर तर्जमा, जदों तुहानू पुकारे आ जाए, अजान हो जाए, जुमे दी नमाज वास्ते बुलाया जाए, फरमाया फशाउ सायसा। की मतलब? कोशिश करना। बाजमाने दे अंदर दौड़ने दे मुतल्लक भी आंदा है। हबीब नज्जार सूरह यासीन बस्ती दी तरफों दौड़दा होया, रजुलू यसा, एक आदमी बस्ती के परले किनारे से दूसरी साइड से भागता हुआ दौड़ता हुआ आया, यसा अल्लाहु अकबर फसाऊ तुसीवी जुमे दी तरफ लपको। दौड़ो नहीं, भज के नहीं आओ, जुमे दी तरफ लपको। बस फिर तुहाडा ख्याल यही होना चाहिए कौन जल्दी जल्दी मस्जिद पहुंचिए। अल्लाहु अकबर अपनी सारी सही ते कोशिश मस्जिद बनने लगा दियो। ए भी ए दा तर्जुमा बनेगा ना। फरमाया इला जिक्रिल्ला, अल्लाहु अकबर अल्लाह दे जिक्र बनने, अल्लाह दे जिक्र दी तरफ आ जाओ। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह, जुमा भी जिक्र ना, इबादत भी जिक्र, नमाज भी जिक्र ना, अल्लाहु अकबर कबीरा। फरमाया जिक्रिल्लाह जिक्रुल्लाह दी तरफ आ जाओ। फरमाया वाजाउल बई, अपनी खरीदो फरोख्त नु छड़ दियो। वाजारुल बई, अपनी खरीदो फरोख्त को तर्क कर दे। कहता हजरत साहब जुमे पे चले जाएंगे, हो सकता है वो कस्टमर साल में ही ना आया हो, वो जो जुमे वाले दिन हमारी दुकान के बाहर आए,
तो देखे शटर डाउन है, लॉक लगा हुआ है, तो अब वो लॉकेट देख करके वो वापस चला जाए तो क्या होगा? तो वो हमारा तो गया ना जी काम। अल्लाहु अकबर, तवक्कल अल्लाह ते, यकीन अल्लाह ते। जेदा यकीन मुहकम नहीं होता, जेदा यकीन कामल नहीं होता, बंदा कभी फला नहीं पा सकता, कभी खैर नहीं मिल सकती उनू। अल्लाहु अकबर, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। यानी जेड़ी तुसी खरीदो फरोख्त कर रहे हो, कारोबार कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो, माल मंडियां सजाइया हुई ने ना, जो तुहानू जुमे दी आवाज वज जाए, नमाज वास्ते बुलाया जाए, जिक्र अल्लाह वास्ते बुलाया जाए, वाज़ाउल बई, अपने सारे कम छड़ दियो, कम कार छड़ दियो, कारोबार छड़ दियो, सीधा जुमे बन्ने आ जाओ। ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तअलमून। अल्लाहु अकबर कबीरा। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरमाया ए तो आड़े वास्ते बेहतर है ना, अगर तुसी जान दियो, अगर तुसी इलम रख दियो। सुभान अल्लाह, जान दियो, तुसी इलम रख दियो तो आड़े वास्ते बेहतर है। ते जड़े इलम नहीं रख दे, नहीं जान दे, भलाई कदी उना दा मुकद्दर नहीं बन सकी, कदी खैर उना दे बूए ते नहीं आ सकती। जेड़े इलम कोलो दूर ने, जेड़े कुरान और सुन्नत दी रोशनी कोलो दूर ने। अल्लाहु अकबर, अल्लाह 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 अल्लाह। जुमे दी अहमियत दे बारे अंदर बुखारी और मुस्लिम दी रिवायत पेश करदा जावां। जनाबे अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला सहाबी रसूल बयान करदे ने ना, अल्लाह दे नबी ने फरमाया कि असी सारे दे सारे आखर अंदरान वाले इस उम्मत दे बारे अंदर, हुजूर ने फरमाया असी सारे तो आखर अंदर आने वाले, लेकिन कयामत वाले दिन असी लोग कयामत वाले दिन सबकत ले जावांगे। अल्लाहु अकबर, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरमाया, मेरे नबी ने फरमाया, फरमाया सानू पहलियां उम्मतां दे कोलों, हुण जिहड़ियां पहलियां उम्मतां ने ना, उहनां नू साडे कोलों पहले किताब दित्ती गई और सानू उहनां तों बाद अंदर किताब मिली है ना, यानी रहनुमाई उहनां ते पहले आई, साडे ते रहनुमाई बाद अंदर आई है ना। अल्लाहु अकबर, अल्लाह अल्लाह। और ए ओ दिन ये जुमे वाला दिन जेड़ा इन्ना ते फर्ज कीता गया, पहलियां उम्मतां ते फर्ज कीता गया है ना। अल्लाहु अकबर, उन्होंने मेरे नबी ने फरमाया कि इन लोगों ने आपस अंदर इख्तिलाफ कीता, इन्ना जुमे वाले दिन ते इख्तिलाफ कीता। अल्लाहु अकबर, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने खास तौर ते साडी रहनुमाई फरमाई है ना। सुबहान अल्लाह, ए ते मैं कहना जहे नसीब, ए ते मुकद्दर दी बात है ना। अल्लाहु अकबर, अल्लाह ने उम्मतां विचों आला ते अरफा उम्मत बनाया, मेरे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दी उम्मत नूं बनाया। अल्लाह ने सारियां भलाइयां दा मंबा ते मरकज बनाया, अल्लाह ने उम्मत ते मुहम्मदिया नूं बनाया ना। अल्लाहु अकबर, अल्लाह अल्लाह। फरमाया कि ना, अल्लाह दे नबी ने फरमाया ओ इस अमल दे अंदर साडे ताबे ने। अल्लाहु अकबर, लिहाजा यहूदियां दा दिन कल नूं आएगा, ईसाइयां दा दिन परसों नूं आएगा। साडी रहनुमाई किस दिन दी तरफ? जुमे वाले दी तरफ। साडी ओ ताबे पीछे पीछे आ रहे हैं। यहूद अगले दिन, हफ्ते वाला दिन। कुरान पाक चांदा कि उन्होंने उत्थे भी इख्तिलाफ किया। अल्लाह फरमाया मछियां नहीं पढ़नियां तुसीं। उन्होंने कहा नहीं, थोड़ा जिहा इंज करके कर रहे, थोड़ा जहा हिसाब ला लेने, बस हल्का जहा ला लेने। अल्लाहु अकबर कबीरा, अल्लाहु अकबर कबीरा। अल्लाह माफ फरमा। अल्लाहु अकबर फरमाया ईसाइयों का इतवार वाला दिन, जुमे दी अहमियत दे बारे अंदर, यानी इस दिन नू अल्लाह ने उम्मत मुहम्मदिया वास्ते खास बनाया। एक रिवायत अंदर ईद का भी तज़किरा आंदा है ना, ये मुसलमान वास्ते ईद का दिहाड़ा है। अल्लाहु अकबर, अल्लाह अल्लाह। बुखारी और मुस्लिम, अबू दाऊद, इब्ने माजा। एक और रिवायत पेश करता जावा, अल्लाह दे नबी ने फरमाया इस दिन आदम नू पैदा फरमाया, इस दिन उन्होंने जन्नत अंदर दाखिल फरमाया, और इस दिन उन्होंने जमीन जमीन ते उतारिया, और इस दिन उन्होंने अल्लाह ने तौबा कबूल फरमाई। बुखारी मुस्लिम अबू दाऊद इब्ने माजा हदीस दी चार किताबें अंदर रिवायत मौजूद। अच्छा यार एक बात और, ओ बसाओ का कुछ लोग बेचारे, मैं ना एक दफा बयान सुना ते एक हजरत साहब फरमा रहे के
हजरत आदम अल्लाह ने पैदा फरमाया दिन दसवां ते रात ग्यारहवीं, अल्लाह ने फलाने का नूर बनाया दिन दसवां ते रात ग्यारहवीं। मौली साहब ने एड्डी लंबी गर्दान कड्डी पता नहीं किधर तक लै गए। मैं अल्लाह अकबर कबीरा हजरत जी एक गल कर दी, ये कुरान सुन्नत अंदर तो सानू लभी नहीं, हदीस पाक कुरान सुन्नत अंदरों नबी की हदीस पाक मौजूद है। अल्लाह अकबर इसे दिन उन्होंने तौबा कबूल फरमाई, और इतने ही बस नहीं, इसे दिन हजरत आदम अली सलाम नु मौत आई है ना, और इसे दिन के अंदर एक ऐसी घड़ी है जिदे अंदर अल्लाह दुआ नु रद्द नहीं फरमाते, अल्लाह दुआ कबूल फरमाते ने ना, इसे दिल के अंदर एक घड़ी मौजूद है। अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह अल्लाह, और इसे दिन सूर फूकिया जाएगा यानी कयामत भी इसे दिन आएगी ना। अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह। एक और रिवायत सुन दिया जाना जुमे के मुतालिक, अबू दाऊद शरीफ हदीस पाक की किताब अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह इनू सहीह दे अंदर भी लेकर के आए ने ना, तारिक बिन शहाब रजी अल्लाह तआला अन्हु सहाबी रसूल बयान कर देने ना कि जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल जुमुअतु हक्कुन वाजिबुन अला कुल्ली मुस्लिमिन फी जमातिन इल्ला अरबातुन। जुमा सारे यहां पे फर्ज है कि हक वाजिब है, इल्ला अरबातुन जुम मुसलमाना दी सारी जमात जुमा पढ़ना फर्ज है वाजिब है, इल्ला अरबातुन मगर चार उसमें से मुस्तस्ना है। चार कौन से? अब्दुम ममलूक गुलाम, गुलाम जुमे तो मुस्तस्ना, अव इमरातुन औरतां मुस्तस्ना पढ़ सकती हैं, गुलाम भी पढ़ सकता है, अगर उन्हें पढ़न तो उन्हें कोई कदगन नहीं। अव सबीयुन बच्चे, अव मरीजुन या बीमार है जेड़ा। अल्लाह अकबर कितनी आसानियां अल्लाह सुभान व तआला ने पैदा फरमाइयां। अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह अल्लाह। अबू दाऊद की और रिवायत पेश करता जावा हदीस पाक की किताब अल्लामा अल्बानी अस-सिलसिलातु सहीहा के अंदर भी इस रिवायत को नकल फरमाया है ना, हजरत अबुल जाद अज़मरी रजी अल्लाह तआला बयान फरमांदे ने ना, अल्लाह के नबी ने फरमाया फरमाया मन तरक सलासा जुमाइन तहाबुनन तबा अल्लाह अला कल्बिही। फरमाया जेड़ा बंदा तीन जुमे लगातार छड़ देंदा है ना, जेड़ा बंदा तरक कर देंदा, एक जुमा ना पढ़िया अगला ना पढ़िया उस तो अगला ना पढ़िया, तीन जुमे तरक कर देने वाला बंदा अल्लाह ओदी गफलत दी वजह करके ओदे दिल ते मोहर ला देंदे ने ना, ओदे दिल ते मोहर लग जांदी है ना। एक होर रिवायत पेश करता जावा मुस्लिम शरीफ हदीस पाक दी किताब है ना, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा, अब्दुल्ला बिन उमर दो सहाबियों का नाम क्या कहेंगे रज़ी अल्लाह अन्हुमा, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा बयान कर देने ना अल्लाह अकबर। और हजरत अबू हुरैरा भी इस रिवायत इस हदीस पाक दे रावी ने ना के लोग नमाज जुमा छड़न कोलों बाज आ जान वल्ला वरना अल्लाह उन्हां दे दिलां ते मोहरां ला देंगे, सुम्मा लयकूलन्ना मिनल गाफिली। अल्लाह उन्हां दे दिलां ते मोहरां ला देंगे, वो गाफिलीन विच हो जाएंगे, अल्लाह उन्हां नूं वैसे ही गाफिल कर देंगे। जेड़ा बंदा जुमे जुमा नहीं पढ़ेगा, जुमा जुमा छड़न तो बास नहीं आता, अल्लाह दे दिलां ते मोहर ला देंगे कि बंदा वैसे ही गाफिल तुरिया फिरेगा, यानी रब दे कागज़ां चो कमला तुरिया फिरेगा, उहदी कोई किसे किस्म की वैल्यू ते वक्त नहीं होएगी। अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह अल्लाह। मुस्लिम शरीफ की होर रिवायत पेश करता जावां हजरत अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला बयान करदे ने ना कि नमाज जुमा दे कोलों पिछे वालियां दे मुतलक जेड़े लोग नमाज़े जुमा दे मुतलक मेरे नबी जुमे वास्ते तशरीफ ले आंदे, हुजूर जुमे वास्ते आ जांदे, सहाबा भी आ जांदे, कुछ लोग पीछे रह जांदे, कुछ लोग बकाया बचदे, जिवें अज दे मुसलमान ने बहुत सारे मुसलमान जेड़े जुमा नहीं पढ़दे, इत्थे पाना सिगटां दी दुकान ते बैठे होणगे ना, बाहर चौक अंदर मंजा डाक करके बैठे होणगे, अपनियां महफिलां मजलसां लगाईयां होणगियां, अज ते जी काम तो छुट्टी है, लियादा अपनी महफिल मजलस सजा लो, जुमा नहीं पढ़दे ना पढ़ने वाले।
ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੰਦਰ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲullah ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਕੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਲਿਕ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਚਾਹੁੰਦਾ ਏ ਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦੇ ਦਿਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਚੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦਿਆਂ ਕਿ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਏ ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਸਮੇਤ ਜਾ ਕੇ ਅੱਗ ਲਾ ਕੇ ਸਾੜ ਦਿਆਂ रहमत आलम थे हमारे नबी रहमत आलम थे हमारे नबी लेकिन जिथे अल्लाह दे अहकाम आ जांदे अल्लाह दा हुक्म आ जांदा मेरे नबी सारी सारी रात खड़ो के गुजार देंदे मेरे नबी दे पांव मुबारक सुज जांदे अखियां मुतवर्रम हो जांदियां हुजूर इबादत अंदर अपने आप नु इतना बड़ा चढ़ा लिया हजरत आयशा सवाल कर दिया ने या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ने तुहानू किन्नियां शाना अता फरमाइया हजे भी कोई कसर रह गई है दुआवां वाली अल्लाह दे नबी फरमांदे आयशा अफला अकून अब्दन शकूरा आयशा जिस अल्लाह दे मेरे ते इन्ने इनाम ने मेरे ते इन्नियां रहमतां ने क्या मैं उदा शुकर गुजार बंदा ना बन जावा क्या मैं उदा शुक्रिया वद वद के अदा ना करा अल्लाहु अकबर अल्लाह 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 मेरे नबी रहमत आलम नबी रहमतुल आलमीन नबी ने ना लेकिन अल्लाह के नबी ने फरमाया जेड़े बंदे जुमा छड़ने वाले पीछे रह जाने वाले मैं किसी बंदे की ड्यूटी लगावा कि वह लोगों को नमाज पढ़ाए मैं उन्होंने उन्होंने घर समेत जा करके अग ला दया जला दया उन्होंने अल्लाहु अकबर को बंदा पूछे मौली साहब ये गल कितों सुनी है इमाम साहब किदे कोलों सुनी उन्हों दसो मुस्लिम शरीफ हदीसे पाक दी किताब ना रावी हदीस हजरत अब्दुल्ला ने ना अल्लाहु अकबर अल्लाह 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 हुण जेड़े जेड़े यानी के ओ बंदे जेड़े नमाज़े जुमा तो पिछे रखने वाले उन्हां दे बारे अंदर मेरे तेरे नबी दा की ख्याल है ना अल्लाहु अकबर अल्लाह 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 हुण जुमे वाले दिन एक होर मसला हुंदा है ना गुसल वाला मसला बुखारी और मुस्लिम दियां रिवायतां सुनते हैं जाना जरा हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कर दे ने ना अल्लाह के नबी ने फरमाया इदा आवाद अहदकुम अन यातिया यौमल जुमुआत फलियगतसिल फरमाया के जब तुम्हारे विचों को जुमे बल्ले आन दा इरादा करे उन्हें चाहिए कि गुसल कर लवे दूसरी रिवायत बुखारी और मुस्लिम हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला फरमाया غسل يوم الجمعه واجب على كل محتلم ہر نوجوان تے جمعہ دا غسل واجب ہے ہر نوجوان تے جمعہ دا غسل واجب ہے اللہ اکبر کبیرہ بخاری اور مسلم حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی بیان کردے نے اللہ دے نبی نے فرمایا جڑا بندہ जुमे वाले दिन गुसल करे हस्बे इस्तेताद पूरी तहारत करे और तेल लगाए अपने घर वालियां दी खुशबू लगाए अपने घर वालियां दी खुशबू लगाई यानी अपनी नहीं अपने घर वालियां दी भी ला सकता है अपनी अहलिया दी अपनी जौजा दी खुशबू इस्तेमाल कर सकता है कहते हैं जी ये तो लेडीज खुशबू है ये तो लेडीज घड़ी है ये तो वो सारा कुछ अलग अलग करता अच्छी बात है बाहर का खुशबू तो खुशबू होती है अल्लाहु अकबर अपने घर वालियां दी खुशबू लाए फिर मस्जिद अंदर पहुंच के दो आदमियां नु जुदा ना करे जिथे जगह मिल जाए बह जाए गुसल कीता हस्बे इस्तेताद कपड़े पाए खुशबू लगाई मस्जिद अंदर पहुंच गया जिथे जगह मिली उथे बैठ गया दो बंदियां नु जुदा नहीं कीता ऐ नहीं कि जगह अगे पई है ते पिछों साथियां दे कंधियां तो फलांग दे आया मोढ़े उत्तों दी रख दे आया आके अगली सफ च बह जाए नहीं अगलियां सफा पहले पूर होनियां चाहीदियां ने फिर पिछली सफ दो भाइयां नु आपस अंदर जुदा ना करे जिथे जगह मिले उथे बह जाए अल्लाहु अकबर ये कदों दी गल है जुदा ना करे हजरत जी मास्टर साहब ये गल उदों दी है जदों अजे खतीब आया नहीं अजे खतीब नहीं आया अल्लाहु अकबर कबीरा फिर वो नमाज अदा करे जितनी उसके मुकद्दर में लिख दी गई है सुभान अल्लाह नमाज अदा करने से मुकद्दर में लिख दी गई है ये तो मालूम होया वैसे तो कोई बंदा आ गया उन्हें नमाज पढ़नी अगे चल के मसाइल आन के जुमे के हवाले नाल लेकिन
वो बंदा आया मस्जिद पहले कचाकच भरी हुई है मुसलमाना दा एक तुहानू स्टाइल तरीका दस रहे हैं कि 5 मिनट भी पहले आया जा सकता मस्जिद अंदर, मस्जिद पहले गचागच भरी है, जिथे जगह मिली बैठ गया, फिर वो नमाज शुरू करती, दो दो करके नफल पढ़ रहे हैं, दो नफल पढ़े, फिर दो पढ़ ले, फिर दो पढ़ ले, फिर दो पढ़ ले, नफल पढ़ी जा रहा है, जिन्नी देर तक इमाम नहीं आता नफल ही पढ़ी जाता है। सुभान अल्लाह, ये तौफीक अल्लाह सुभान व तआला की तरफों मिलती है। बंदा तो सिर्फ इरादा कर ले, पक्का हो थोड़ा जहा अल्लाह तौफीक भी अता फरमा देंगे ने। अल्लाह अकबर फरमाया के जिन्नी ओदे मुकद्दर अंदर लिख दित्ती गई है उनी नमाज अदा करे, फिर जदों इमाम खुतबा देवे ते ओ खामोशी नाल खुतबा सुने, बड़ा खामोश होकर के खुतबा सुने, फरमाया ते दूसरे जुमा तक ओदे गुनाह माफ कर दिते जांदे। काम इन्हें को कीते करो, खुशबू ला के सोने कपड़े पा के गुसल करके निकले, मस्जिद अंदर आ गया, दो बंदे नु आपस अंदर जुदा नहीं किया, बह गया। अल्लाह ने उहदे मुकद्दर अंदर दो रक्तां लिखियां, चार लिखियां, छे लिखियां, आठ लिखियां, दस लिखियां, वो रक्तां पढ़ियां, रक्तां पढ़ लईयां, बैठ गया। इमाम साहब खुतबा देना शुरू होए, किसी नाल उहने गल नहीं की, सीधा नजर अपनियां उठा के पूरे गौर खौस नाल गल सुनदा पिया। गल सुन ली इस बंदे ने, जुमा पढ़ लिया, अल्लाहु अकबर। मेरे नबी ने फरमाया फरमाया कि ओदे गुनाह माफ कर दिते जांदे ने, इल्ला गुफिरा लहुमा बैनहू व बैना जुमातिल उखरा। फरमाया के एदे यानी पिछला जुमा और अगला जुमा दे दरमियान जिन्ने गुनाह दे ने माफ कर दिते जांदे ने। अल्लाह अकबर कबीरा, सुबहान अल्लाह, अल्लाह अकबर। एक और रिवायत सुन दिया जाना, मुस्लिम शरीफ हदीसे पाक की किताब, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु हजरत अबू हुरैरा बयान कर देने ना, अल्लाह के नबी ने फरमाया जेड़ा बंदा गुसल करे फिर वो नमाज जुमा वास्ते आए और नमाज अदा करे जिन्नी ओदे मुकद्दर अंदर लिख दी गई है, फिर वो खतीब दा खुतबा खत्म होने तक खामोशी नाल सुनता रहे, फिर ओदे नाल नमाज जुमा अदा करे। फरमाया ते ओदे दूसरे जुमा तक दे गुनाह माफ कर दिते जांदे ने। इस रिवायत अंदर आंदा वा फजलु सलासती अय्याम, सात दिन जुमे दे ते तीन वफजलु सलासती अय्याम और तीन दिन होर नाल रला के दसा दिन दे अल्लाह ओदे गुनाह माफ फरमा दिंदा है। अकूलु कौली हादा, अस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात।